इंडियन स्किमर बा पाणिचिरी पक्षी एक विरल प्रजातिर पक्षी जार वर्तमानर संरक्षण स्थिति संकटापन्न रही। समग्र विश्व में यार संख्या मात्र 4000 सीमित अच्छी। तेबे आमर सौभाग्यर विषय जे यही पक्षी आमर आठगड़ वनखंडर कखोड़ी ग्राम निकटस्थ महानदी पठारे 165 गोटी देखा जाइछि। नदी अववाहिकारी थिबा बालीचर एमानकर विचरण आउ प्रजनन पई उपयुक्त स्थान अटे। तेणु एही स्थान को अंडा देवा पई उपयुक्त मन करी एही वर्ष 82टी अंडा देइछंती एवं अंडा देवार प्रक्रिया एबे भी चालू रहिछि। वर्तमान सुधा अंडारू 35टी छुआ फुटी सारिछंती एवं आगामी दिन में यार संख्या वृद्धि पाइब बोली अनुमान करा जाउछि। एही पक्षीर सुरक्षा पई वन विभाग तरफ 24 घंटिया सुरक्षा व्यवस्था करा जाइछि, जेउथिरे स्थानीय बासिंदा वन विभाग कर्मचारी मिलित भाव में कार्य करुछंती। वन विभाग तरफ विद्यालयर छात्र छात्री स्थानीय ग्रामवासी एवं विशेषतः मत्स्यजीवी समुदाय को नहीं सचेतनता कार्यक्रम करा जाउछि। समस्तक सहयोग में पाणिचिरी पक्षी को सुरक्षा करी यार वंश वृद्धि घटिले यह विलुप्त प्राय पक्षीर वंश वृद्धि सहित संरक्षण हो पारिबो एवं तासह आम आठगड़ वनखंडर ख्याति समग्र भारत में व्यापी जाई पारिबो। ब्यूरो रिपोर्ट उदय लावण्य।